आप देख रहे हैं लाइफस्टाइल विद संगीता। आज हम बना रहे हैं बेसन का सुड़का या बेसन का सीरा, जो भी आप चाहे बोल सकते हैं। ये सर्दी के मौसम में बनाया जाता है और अगर आपको सर्दी है तो भी आप ये गले में बहुत अच्छा इफ़ेक्ट करता है। इसके लिए हम जितने लोग के लिए बनाना है उतना उसी की मैं 2 लोगों के हिसाब से बना रही हूँ, तो मैं 2 चम्मच घी लूँगी और उसी चम्मच से 4 चम्मच बेसन। अब इन सबको भूनेंगे। अब हमें बेसन को, जैसे बेसन का हलवा बनाते हैं या फिर बेसन का लड्डू बनाते हैं, उसी तरह से हमें भूनना है। ये सर्दी जहाँ बहुत ज़्यादा पड़ती है वहाँ पे लोग इसे रोज़ पीते हैं। ये बॉडी को गर्म करता है और स्वाद और सेहत से भरपूर है। ये देखिए बेसन भुन रहा है। इसको अच्छे से ऐसे मैश कर करके इसको ऐसे अच्छे से भूनेंगे। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब इसमें दूध डालेंगे। ये देखिए हमारा बेसन भुन गया अच्छे से। इसको इतना भूनना है कि ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। जैसे बेसन का हलवा और वो सब में भूनते हैं उसके जैसा ही। ये देखिए बिल्कुल भून के तैयार है। अब हम इसमें दूध डालेंगे। मैं 2 लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैं 2 ग्लास दूध डालूँगी। अगर आप इसको गैस ऑफ करके डालेंगे तो लम्स बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। इसको फटाफट दूध डालना है और चलाना है, नहीं तो इसमें लम्स बहुत पड़ जाएंगे, फिर वो अच्छा नहीं लगेगा खाने में। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए इसको गैस ऑन कर लेंगे। और शक्कर हमें बॉईल होने के बाद में डालना है। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। ये देखिए अच्छे से मिक्स होके गाढ़ा हो गया है। इसको और थोड़ा सा बस गाढ़ा करना है। हल्का सा और 2 मिनट पकाएंगे। ये देखिए बॉईल होके ये पक गया है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। जो भी ड्राई फ्रूट्स आपके पास हो वो आप डाल सकते हैं। ये साइड से ऐसे निकालते जाएं, नहीं तो साइड में जम जाएगा। अब हम इसमें शक्कर डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अनुसार शक्कर डाल सकते हैं। ये देखिए मैंने शक्कर डाल दिया। अब इसको अच्छे से एक बॉईल आने पे बंद कर देंगे।
ये हमारा बेसन का सुड़का बनकर तैयार है। अब हम इसे गर्मा गर्म परोसेंगे। इसको ठंडा करके पीते नहीं हैं, इसको गरम गरम ही पीते हैं। ये देखिए, ये देखिए हमारा सुड़का बनकर तैयार है। अब हम इसे गार्निशिंग करेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो इसको लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। और ये सुड़का बनकर तैयार है पीने के लिए।